अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज हमारे पास सेट है सैमसंग का और ये वेरीफाई योर अकाउंट के ऊपर ठहरा हुआ है FRP ID के ऊपर। दोस्तों ये आज मैं आपको रिमूव करके दिखाऊंगा इसी वीडियो में, लेकिन आपने वीडियो को कंप्लीट देख लेना है। आप वीडियो को कंप्लीट देखेंगे तो आपको सैमसंग के जितने भी सेट हैं वो आप इसी तरीके से जो FRP ID है वो आप रिमूव कर सकते हैं। चलें दोस्तों, वीडियो को आपने कंप्लीट देख लेना है। ये आप चेक कर सकते हैं, ये अकाउंट के ऊपर ठहरा हुआ है। दोस्तों ये आज मैं आपको सिस्टम के ज़रिए जो इसका FRP ID है रिमूव करके दिखाऊंगा। मैंने स्क्रीन के ऊपर एक वेबसाइट का नाम और मुकम्मल वीडियो मैंने शो कर दी है, ठीक है ना। ये है riserom.com। इस वेबसाइट के ज़रिए आप इस टूल को आपने डाउनलोड कर लेना है और जैसे ही आप इसको डाउनलोड करेंगे तो आपने सिस्टम के अंदर ये आपने ओपन कर लेना है ये टूल और ये आपने कोड इंटर कर देना है, ठीक है दोस्तों। जैसे ही आप ये कोड इंटर करेंगे तो आपने ये जो ड्राइवर इंस्टॉल हो रही हैं ये इंस्टॉल कर लेने हैं पूरे सिस्टम के अंदर। जैसे ही ये सिस्टम के साथ कनेक्ट होगा तो आपने रिमूव FRP के ऊपर क्लिक कर देना है दोस्तों, ठीक है। जैसे ही आप रिमूव FRP के ऊपर क्लिक करेंगे तो ये आप चेक कर सकते हैं ये रीडिंग कनेक्टेड हो गया है, ठीक है ना, हमारा जो सेट है। और ये इस टूल की मदद से जो इसका FRP ID है ये रिमूव हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। आगे मैं आपको चेक करवा देता हूँ। जैसे ही इसके ऊपर अलाउ वाला ऑप्शन आएगा ये आपने अलाउ कर देना है इसे, और ये इसके बाद ये हमारा सेटिंग के अंदर चला जाएगा और उसके बाद हमारा सेट ऑफ हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। और जो इसका FRP ID है ये रिमूव हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा।